जकारश्च जगन्नाथ गकारश्च बलदेव भद्रानाकारभावेन थकारश्च सुदर्शन जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा चक्ररूपिणे दारु ब्रह्म स्वरूपाय चतुर्धामूर्तये नमः। श्रीमद्भागवत महापुराण नवम स्कंध सप्तदश अध्याय। आयुर चारि पुत्र वंश वर्णन अध्याय सप्तदश। श्रीशुकोवाच आयुजे पुरर वासुत शुणो ताहार चरित नहुष ताहार तनये आवर क्षत्र वृद्ध होए रजिरंभ जे वीर्यवंत अनेनादि पंचसूत क्षत्र वृद्धर वंश शुण सुहत्र तार पुत्र नाम उषादे तार तिनि सूत काश्य गुसमद सहित सुनक गुसमद सूत सनक मुनि तहु जात काश्यर काशी नामे सूत ता पुत्र राष्ट्र नामे ख्यात दीर्घत मातार नंदन ता पुत्र धन्वंतरी नाम से आयुर्वेद भियाइला प्राणिक व्याधि नाश कला से यज्ञ भूक विष्णु अंशे स्मरणे सर्वरोग नाशे तार संतति केतुमान भीमरथ तार नंदन ताहार बीजे दीपदास द्युमन ताहार जे शिष्य ता नाम प्रतर्धन ख्यात केयबा बोले शत्रुजित ऋतध्वज कुबलयाश्व बोलंती पुणी ताकु वश अड़र्क आदि तहु जन्म शुणः तार घोर कर्म 60 सहस्र बरस अधिके 60 शतशेष अवनी तले होई राजा धर्मे पालिला जन प्रजा संतति अड़र्कर पुत्र सुनिथ तातहु संभूत पुत्र ताहार सुकेतन धर्म केतु तार नंदन सत्य केतु ताहार सूत दृष्ट केतु तार अपत्य सुकुमार तार तनुज अनेक दिन कला राज्य तार जे बीती होत्र सूत भर्ग जे तार तहु जात ताहार पुत्र भार्ग भूमि से राजा अटे महाधर्मी एमाने काशी वंशे राजा धर्मे पालिले जन प्रजा ताहार नामे कंपे भूमि जमन पारे जहि भ्रमी रंभर पुत्र जे रभस गंभीर हुए तार वंश अक्रिय गंभीर सूत ता क्षेत्रे विप्र हेले जात अनेनायुर कुमार शुण कहिबा वंश तार सुध जे अनेनार सूत तातहु सूची हेला जात कहिबा ताहार संतति त्रिककुद धर्म सारथी ताठारु शांतरय जात से कृत कृत्य आत्मवंत एबे रजिर पुत्र जेते भावे कहिबा तो अग्रते
रजिर पुत्र पंचशत तेज प्रभावे अप्रमित असुरे आसी अंतराळे इंद्र को भारिले बळे इंद्रदेव तुले आसी रजी को कहिले विश्वासी भोराजा तोर पुत्र गणे जिणिबे असुरं पुरणे मते कहिले बृहस्पति अन्यथा नाही जय गति एमंत आसी देव जुथे घेनाई पंचशत सूते सैन्य आवरी युद्ध करी अनेक असुर संहारी इंद्र को स्वर्ग राज्य देले ता देखी इंद्र तुष्ट हेले पुणी से राज्य रजी हस्ते न्यास करिले से विश्वस्ते इंद्र तुले तार सूते स्वर्गे रहिले दिनाकेते पितार मरण अंतर इंद्र मागिले स्वर्गपुर रजिर पुत्रे तान देले जागर भाग मान नेले रजित नयंकर मति नाश करिले बृहस्पति स्थापिले इंद्र अधिकारे सुधर्मे संसार व्यवहारे कुश जे क्षत्र वृद्ध नाती ताहार सुत नाम प्रति तहु संजय तहु जय कृत नामे तार तनय कृतर पुत्र हर्षवन सहदेव तार नंदन सहदेवर पुत्रहीन ताहार सुत जयसेन संकृति ताहार तनय ताहार पुत्र नाम जय बोलो ये विप्र जगन्नाथ नवम स्कंधे भागवत वंशानुचरित ए बाणी सुजने तर एहा शुणी इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां नवम स्कंधे आयुर्वंश वर्णनम नाम सप्तदश अध्याय अष्टादश अध्याय जजाति नहुसर सूत अष्टादशरे ता चरित ता पंच पुत्रे जे कनिष्ठ से पिता अर्थे जराग्रस्त कहन्ति शुक ब्रह्मवेता नवमे वंशानुव्यवस्था श्रीशुक उवाच नहुष बीजे षडसुते ताहांक नाम कहूँ तोते जति जाति जे संजाति आयति बियति जे कृति देहीर इंद्रिय जे सने जन्मिले नहुष नंदने जति की राजपण देला से राज भोग नईछिला बोइला दुखमय एने मोहर कार्य नाही आत्मा न जाने राज्य सुख निरते रहे मने दुख जानई पितार आचार ऋषि की बुहाइला भार इंद्राणी अर्थे पथे जाते कोप बसिला तांक चिते बहिन पारि महाभार बोइले हुओ अजगर एमंते अजगर हंते निर्जन गहन बनस्ते पड़ी डाकिला करी शोक भरुषि गणे मते रख तार विकले मुनि गण बोइले शुण हे राजन द्वापर जुग अवशेषे धर्मनंदन कुरु वंशे भीमकु बने खोजी जाते भेट होइब तो संगते भीमकु बांधिथिबु तुही
से पुणी तोर पासे जाई धर्म कहिबे तोते जेबे निस्तार तोर हेब तेबे एमंत नौ शंकु कही से मुनि गले दया बही से पुणी युधिष्ठिर तुले धर्म विचार करी भले सर्प जोनिरु मुख्य होई निज मंदिरे मिले जाई से कथा जति स्मरी मने न बसे नृपति आसने जजाति भातृगण तुले राजा होइला पितृ बोले सकल राजे होई राजा धर्मे पाळिला जन प्रजा काव्य दुहिता देव जानी शर्मिष्ठा वृष पर्वायणी जजाति बरिबर पणे विवाह कले शुभ क्षणे एमंते सुख वाक्य शुणी बोले परीक्ष नृपमणि राजा परीक्षित उवाच भोमुनि असंभव वाणी संशय लागिला तो शुणी शुक्र स्वभावे ब्रह्म ऋषि पुण्य अटंती भृगुवंशी ब्राह्मण क्षत्रिय के मते विवाह कले वेद मते ए प्रति लोम प्राय मणि शुक कहन्ति ताहा शुणी श्री शुक उवाच दिनेक वृष पर्वा घरे शर्मिष्ठा कन्या अंतपुरे सखी सहस्रे घेनि संगे जले क्रीडन्ति नाना रंगे स्वभावे निदा घर काल गुरु दुहिता संग मेल कृत्रिम वन मध्ये मिले पुष्पित द्रुम शीत जले कल्हार पद्म पुष्प गंधे भ्रमर गण मकरंदे पुष्पर गंधे वायुपुरे शीतल लागई शरीरे से जले पशि सर्वकन्या स्वभावे कमल लोचना वस्त्र पालटी हृद कूले झांसी पशिले शीत जले क्रीडन्ति जले नाना रंगे जल सिंचन्ति अंगु अंगे एमंते उमा महेश्वर आरोही वृषभ उपर बने चलन्ते तांकु देखी बेगे उठिले शशिमुखी सकले उठी तार तुले संभ्रमे बसन पिंधिले शर्मिष्ठा संभ्रमे न जानी देवजानीर वस्त्र आनी सतरे कला परिधान ता देखी देवजानी मन कोपे कंपई थर हर कठोरे बोलई उत्तर देख ए दासी मात्र होई वस्त्र पिंधिला मोर नेई अवज्ञा करी मो बसन यज्ञर हबि जेने स्वान विप्रे सर्जन्ति तपोबले विष्णु बदनु भूमि तले ब्राह्मण होई जात हेले सर्वे तरन्ति तांक बोले गोविंद जाहार वचने नित्य सेवन्ति सन्निधाने तहि मु भृगु वंशे जात आम्भर शिष्य एहा तात मो वस्त्र पिंधि गर्भ मने शूद्र को वेद वाक्य जेने एमंते देव जानी कथा शुणी शर्मिष्ठा मन व्यथा बोलई परुष वचन सिंह को श्रृगाल जेसन आपणा वृत्तांत न जानी मो आगे कहू कटु बाणी स्वभावे भिक्षुकी बोलाऊ लज्जा तो मुखे नाही आऊ काक मानक प्राय होई थाऊ तू आंभ घरे चाई राजार दुहिताटी मुही तू मते कहू गर्भ बही एमंते बहु कोप कला सखी की चाही आज्ञा देला मार बोइला कोप मने शर्मिष्ठा धरिता बसने
ओष्टका मोड़ी अति कोपे ता वस्त्र पकाइला कूपे पुणी ताहार भुज धरी कूपे खेपिला बळ करी गला से आपणा मंदिर एबे हो शुण नृपवर जजाति मृगयार अर्थे थिला जे निर्जन बनस्ते तृषिते जल अन्वेषणे कूपे मिलिला तत्क्षणे कूपे चाहिला नृपमणि देखिला शुक्रर नंदिनी उलग्ने वस्त्र खोजे जळे ता देखी राजा पशी बळे उतरी वस्त्र ताकू देला कन्या को जड़ू धरिला आनंदे हस्ते हस्त धरी कुकु आनिला दया करी से कन्या राजा मुख चाही गदगदे प्रेम भर होई बोलई शुण नृपमणि तुझे धइलु मोर पाणी तू अटू मो बर निश्चय शुण तू निगम निर्णय जे कन्या हस्त हस्ते धरी से निश्चय हुए तार नारी हस्त तू देलु मोर हस्ते मो स्वामी अन्य के जगते ए जे संबोध कन्या वर निश्चय संचिला ईश्वर मु कन्या थिली कूप जळे तू मते हस्त धरी बळे कूळे स्थापिलु दया बही ततहु अन्य बर नाही ए शास्त्र मते विचारन्ते ब्राह्मणे न परिबे मते कच जे बृहस्पति बळा पूर्वे से मते साप देला से साप नहिला अंतर एणु क्षत्रिय मोर वर शर्मिष्ठा मोर भुज धरी कूपे खेपिला कोप करी गला से आपणा मंदिर एबे हो शुण नृपवर दैव संचित ए कथा के करी पारिब अन्यथा तार वचन राजा घेनी सम्मत करी होई तुनी जजाति निज पुरे गला से कन्या मने विचारिला कहिबी पिता गे मुई जे मते बर मूल भई रोदन करी मन दुखे कहिला पितार सम्मुखे शर्मिष्ठा जेते कर्म कला जे मते कूपे पकाइला राजा उधारिला जे मते कुकु तोलिला निज हस्ते एकथा जे मत विधाने कहिला पिता सन्निधाने शुक्र जे तार बोल शुणी भविष्य कथा मने गुणी बोलई मुंडे देई हस्त धिक मोहर पौरोहित्य एमंते मने कोप करी दुहिता कर करे धरी वृष पर्वार पुरु गला बेगे असुरता जानिला अनेक मते स्तुति कही चरणे गड़ घाली शोई क्षणक ब्राह्मणर कोप तक्षणे भृगु हास्य मुख बोलई तार मुख चाही आंभर दुहिता जेही ए कन्या वाक्य तुम्भे घेन एहार इच्छा कर पुन जजाति कुकु धरिला ए कन्या हस्ते हस्त देला मु एबे वेद वाक्य मते ब्राह्मणे बरिबी के मते जेपरी कन्या हुए शांति ता बेगे कर तु नृपति भृगुंक वाक्य मने गुणी से वृष पर्वा नृपमणि देवजानीर पासे गला विनय होई न कहिला निज कन्यार दोष मान समस्त कला निवेदन ताहार स्तुति वाक्य शुणी संतुष्ट होई देवजानी निजर जाहा अभिलाष तागे कलाक प्रकाश बोलई शुक्रर दुहिता शुण तू आंभर बारता मो पिता जहि मते देव
शर्मिष्ठा मोर संगे थिब मु तार हेबि श्रेष्ठ नारी तो कन्या हेब परिवारी कन्यार ठारू बाणी शुणी असुर राज हेला तुनी भारती वृष पर्वाराए विपद पड़िला थोकाए सखी समेत कन्या आणी बोइला निय देवजानी एमंते शर्मिष्ठा ओइला देवजानीर दासी हेला शर्मिष्ठा देवजानी तुले जजाति बरे विभा देले शुक्र जजाति मुख चाही कहती शुण नृप साई शर्मिष्ठा संगे सहवास कले लभिबु अति क्लेश शर्मिष्ठा तुले दिव्य नारी घेनी सतेक परिवारी खटई देवजानी तुले जजाति संगे भाव भळे शर्मिष्ठा रूप गुण देहे जजाति हृदय काम मोहे देवजानीर पुत्र देखी शर्मिष्ठा नित्य मने दुखी मिलिला राजार एकांते प्रार्थना कला पुत्र अर्थे तेणु से होइले मोहित दैव बसे बुद्धि हत शर्मिष्ठा संगे कमेळे राजा शयन ऋतु काले शुक्रଙ୍କ वाक्य हेळा कला शर्मिष्ठा संगे संग कला जदु दुर्बसु बेनी भाई देवजानीर गर्भ होई आवर शर्मिष्ठा गर्भरु जन्मिले रुह्यु अनुपुरु से देवजानी कोप भरे कहिला पितार आगरे पिता चरण तले पड़ी कांदई बेनी कर जोड़ी शर्मिष्ठा तुले राजा नित्य रात्र दिवस ता संगते ताहार बस प्राय रहे कोप नयने मोते चाहे शर्मिष्ठा प्रेम बंध आसे केबे हे न मिले मो पासे एमंते दुहिता वचने कोप बसिला शुक्र मने मिलिला राजार समीपे गरुड़ मिले जेने सर्पे बोइला कोप भर होई अधर्म आचरिलु तुई मोर दुहिता कलु दूर शर्मिष्ठा मन हरे तोर तू एबे जरा रूप होई शयने नित्य थाओ तुही एमंत साप देले मुनि तक्षणे वृद्ध देह घेनी जजाति रहिला शयने उठी न पारे रात्र दिने एमंते तार 5 सुत बेनी कन्यार गर्भजात होई बढ़िले दिने दिने प्रचंड सूर्य तेज जेने एमंते किछि दिन अन्ते जजाति भोग मने चिंते कांदिन जजाति विकले पड़िला भृगुपाद तले स्वभावे दुहितार पति उपाय कहे शुक्र चिंती सुतकु जरा रूप देई संसार भोग कर तुही से राजा पुत्रଙ୍କୁ अणाई बोलई समीपे बसाई हे पुत्रे देख मोर रूप गुरु जे मोते देले साप वृद्ध होइली जुबा काले घन जे सने अंतराले देख ए मनुष्य शरीर विष्णुर भोगर मंदिर इंद्रिय भोगे जीव रहे यज्ञ पुरुष बसे देहे देवे बांछन्ति जे शरीर निष्फल होइला मोहर यदुकु बोले नृपवर तू पुत्र मोर बोल कर मो जरा शरीर तू निय तोर बयस मते दिय भोग मु करी दिना केते पुणी बयस देवी तोते एमंत राजार वचने यदु बोइला कोप मने दुर्लभ मनुष्य शरीर विष्णुर पूजार मंदिर
ଯଜ୍ଞ ପୁରୁଷ ଏହା ମଧ୍ୟ ବିଷୟ ପୁଞ୍ଜଇ ଆନନ୍ଦେ ଦେବେ ନ ପାନ୍ତି ଯାହା ଭାବି ମୁଁ ତାହା କେମନ୍ତେ ଛାଡ଼ିବି। ଏମନ୍ତ ଯଦୁମୁଖ ଶୁଣି କୋପେ ବୋଲଇ ନୃପମଣି ମୋର ବଚନ ତୁ ନ କଲୁ ରାଜଭୋଗକୁ ନ ଛାଡ଼ିଲୁ ତୋ ବଂଶେ ରାଜା ଯେ ହୋଇବ ମୂର୍ଧନା ଫାଟି ସେ ମରିବ। ଏମନ୍ତ ସାପ ତାକୁ ଦେଇ ପୁତ୍ରଙ୍କୁ ଜଣେ ଜଣେ ରାଇ ଦୁର୍ବାସୁ ହୃଦୁ ଅନୁତିନି ରାଜା ବଚନେ ହେଲେ ତୁନି ପୁରୁ ଯେ ଥିଲା ରାଜା ପଛେ ତକ୍ଷଣେ ମିଳିଲା ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷେ ଭୋତା ତ ମୋତେ ଆଜ୍ଞା ଦିଅ ମୋର ବୟସ ତୁମ୍ଭେ ନିଅ ତ ବୃଦ୍ଧ ରୂପ ଦିଅ ମୋତେ ମୋ ରୂପେ ବଂଶ ଦିନା କେତେ ଏ ଦେହେ ଶୁଣ ନର ରାଣ କେ ସୁଝି ପାରେ ପିତୃ ଋଣ ପିତାର ମନ ଜାଣି କରେ ଉତ୍ତମ ପୁତ୍ର ସେବେ ଭାରେ ଶ୍ରଦ୍ଧାରେ ଆଜ୍ଞା ଯେ ପାଳଇ ମଧ୍ୟମ ପୁତ୍ର ସେ ବୋଲାଇ ଶ୍ରଦ୍ଧା ବିହୀନେ ଯେହୁ ପାଳେ ଅଧମ ପୁତ୍ର ସେ ଶୟଳେ ପିତାକୁ ଲଙ୍ଘେ ଯେ ଅଜ୍ଞାନ ସେ ପିତା ମଳମୂତ୍ର ଜାଣ। ଏମନ୍ତ କହି ନୃପ ବଳା ପିତାଙ୍କୁ ନିଜ ରୂପ ଦେଲା ନିଶ୍ଚଳେ ରହିଲା ତା ମନ ଏମନ୍ତେ ଗଲା କେତେ ଦିନ ପୁରୁକୁ ଜରା ରୂପ ଦେଇ ରାଜା ହୋଇଲା ଦିବ୍ୟ ଦେଇ ଭୋଗ ସେ କଲା ନାନା ମତେ ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଲାଳସାୟତେ ହୋଇଲା ସାତ ଦୀପେ ରାଜା ସୁଖେ ପାଳିଲା ଜନ ପ୍ରଜା ନିଷିନ୍ଧେ ଦେବ ଜାନି ସଙ୍ଗେ ଭୋଗ ସେ କଲା ନାନା ରଙ୍ଗେ ଅନେକ ଯଜ୍ଞ ଦାନ ମତେ ସେବିଲା ବିଷ୍ଣୁ ପାଦ ଗତେ ଯେ ହରି ଦେହ ଏ ଜଗତ ଆକାଶେ ଜଳଧର ମତ ଯେ ହରି ପାଦେ ମନ ଚିନ୍ତି ବିଷୟ ଭୋଗକୁ ନ ଚିନ୍ତି ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ନ ପାରିଲା ଚିଣି ଭୋଗେ ତୃପତି କାହିଁ ପୁଣି କହଇ ବିପ୍ର ଜଗନ୍ନାଥ ନବମେ ବଂଶାନୁଚରିତ ସୁଜନ ଜନେ ଏହା ଶୁଣି ତରିବ ଭବ ତରଙ୍ଗିଣୀ। ଇତି ଶ୍ରୀମଦ୍ଭାଗବତେ ମହାପୁରାଣେ ପାରମହଂସ୍ୟାଂ ସଂହିତାୟାଂ ନବମ ସ୍କନ୍ଧେ ଯଯାତି ଚରିतं ନାମ ଅଷ୍ଟାଦଶୋऽଧ୍ୟାୟ। ହରି ଶरणं ହରି ଶरणं ହରି ଶरणं ହରି ଶरणं ଗୁରୁ ଶरणं ଗୁରୁ ଶरणं ଗୁରୁ ଶरणं ଗୁରୁ ଶरणं ବାବା ଶरणं ବାବା ଶरणं ବାବା ଶरणं ବାବା ଶरणं।